वेलकम फ्रेंड्स। आज हम बात करने वाले हैं Logitech के MX Master 3 माउस के बारे में, जो कि वन ऑफ द मोस्ट प्रोडक्टिव माउस माना जाता है। ये माउस आपने बहुत सारे वीडियोस वगैरह में देखा होगा फेमस यूट्यूबर्स के, जैसे कि MKBHD, अनबॉक्स थेरेपी, मुंबई का निखिल और मैं भी। तो चलिए देखते हैं ये माउस इतना स्पेशल क्यों है। ये मैं इसकी अनबॉक्सिंग दिखा देता हूँ। अगर आपको इसका डिटेल रिव्यू चाहिए तो मैं इसको थोड़े दिन यूज़ करने के बाद आपको जो है इसका रिव्यू भी बता दूंगा। ये माउस मैंने अमेज़ॉन से मंगवाया था उनकी प्राइम डे सेल के टाइम, और मेरे को ये बहुत ही अच्छे रेट पे मिल गया था, अराउंड 6800 का। आई थिंक उस रेट में बहुत ही अच्छा माउस है ये। जल्दी से इस बॉक्स को हम ओपन कर देते हैं और दिखाते हैं इसके अंदर कैसा बॉक्स है। उस बड़े से बॉक्स को अनबॉक्स करके हमें ये एक छोटा सा बॉक्स जो है इसमें हमें मिल गया। काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं इसमें जो है MX Master 3 ऊपर लिखा हुआ है और ये माउस बना हुआ है। बाकी अनबॉक्सिंग में आपको दिखा देता हूँ कैसा है ये। उसके बाद हम इस साइड देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ नहीं, बस ब्रांडिंग दी हुई है MX Master 3 की। यहाँ पे जो है इसमें पूरा डिटेल्स वगैरह बताया हुआ है। MX Master 3 यहाँ पे लिखा हुआ है। इसमें बताया हुआ है विंडोज़ में भी कंपैटिबल है, आप इसमें विंडोज़ में भी यूज़ कर सकते हो, मैक में भी या लाइनक्स में भी, जिसमें भी आप चाहो उसमें यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे इसकी प्राइसिंग जो है प्राइसिंग बता रखी है, अराउंड 9495 की इसकी प्राइसिंग है। और अमेज़ॉन प्राइम की सेल में जैसे मैंने आपको बताया ये अराउंड मेरे को 6800 में मिला था। नीचे इसमें बताया हुआ है कि भाई कंफर्टेबल है, स्पीड अच्छी है इसमें। उसके बाद हम देख लेते हैं इस तरफ बताया हुआ है कि भाई ये USB-C जो है, USB-C क्विक चार्जिंग सपोर्ट करता है। USB-C की क्विक चार्जिंग, जिसमें आप क्विक चार्ज करके इसे 1 मिनट में चार्ज करके 3 घंटे आप यूज़ कर सकते हो। फुल चार्ज जो है आप 70 डेज तक आराम से यूज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे बताया हुआ है ये ब्लूटूथ भी है, इसमें ब्लूटूथ वगैरह आप इसमें जो है आप कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। उसके बाद इसमें अगर आप चाहो तो इसमें यहाँ पे डोंगल जो मिलता है इसके अंदर, उसको यूज़ करके आप इससे अपना जो है PC वगैरह में यूज़ कर सकते हो। नीचे बताया हुआ है कि इसमें डब्बे के अंदर क्या क्या आपको मिलता है। इसमें माउस मिलता है आपको, उसका डोंगल मिलता है, और उसके बाद यहाँ पे जो केबल है और आपके यूज़र मैनुअल वगैरह जो है वो मिलती है। नीचे सारी डिटेल्स वगैरह बता रखी है। तो देख लेते हैं इसको ओपन करके। हमारा यही है पूरा बॉक्स। इसमें यहाँ पे सबसे ऊपर आपको यहाँ पे सील मिलती है, इस सील को हम ओपन कर देते हैं। सील ओपन करने के लिए हम अपना कटर ले आते हैं, सील को ओपन कर देते हैं। सील यहाँ से हो गई है ओपन। सील ओपन होते ही आपको जो है बॉक्स से जो है इसको ओपन कर देते हैं हम। ये आराम से ऊपर से निकल आएगा। सबसे ऊपर भी आप देखोगे तो इसमें दिखाया हुआ है कि भाई ये MX Master, यहाँ पे भी MX Master लिखा हुआ है, और नीचे अगर आपको दिखाई दे रहा होगा तो यहाँ पे Logitech की यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, अब इसको हम ओपन कर देते हैं बॉक्स को। बॉक्स ओपन करते ही आपको जो है माउस इसमें दिख जाता है। ये देखिए आपको इसमें यहाँ पे पूरा माउस यहाँ पे दिखाया हुआ है। माउस देख लेते हैं सबसे पहले हमारा जो है कैसा माउस दिखता है, उसके बाद में बाकी सारी चीज़ें देख लेंगे। साइड में हटा देते हैं, फोकस नहीं हो पा रहा है। तो ये हमारा माउस अच्छा है। यहाँ पे आपको 2 बटन्स मिल जाते हैं इसमें। ठीक है, आगे की साइड यहाँ पे USB चार्जिंग के लिए दिया हुआ है, USB-C, इसमें USB चार्जिंग कर सकते हो। यहाँ पे जो आपको बता रखा है कि कैसे कैसे किसके साथ यूज़ हो सकता है, मल्टीपल डिवाइस के साथ यूज़ हो जाता है, तो इसलिए काफ़ी अच्छा है। इसमें कनेक्टिविटी वगैरह काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया हुआ है। ये सबसे ऊपर जो सबसे फेमस है, यहाँ पे ये बटन दिया हुआ है यहाँ पे भी, और ये स्क्रॉल व्हील दिया हुआ है। स्क्रॉल व्हील बहुत ही फास्ट है, बहुत ही अच्छा है। देखिए काफ़ी अच्छी क्वालिटी का स्क्रॉल व्हील इसमें दिया हुआ है। उसके बाद देख लेते हैं इसके बॉक्स में और क्या चीज़ है। ये इतना अच्छा माउस है कि इसको आप जो है किसी भी सरफेस पे यूज़ कर सकते हो। उसके अलावा ये डोंगल दिया हुआ है। डोंगल जो है आप आराम से किसी भी उसमें करके आप यूज़ कर सकते हो। छोटा सा डोंगल है, वाईफाई डोंगल जैसे ही, इसको भी हम साइड कर लेते हैं। उसके अलावा इसका अगर बॉक्स में देखा जाए तो यहाँ पे ये एक केबल दी हुई है, USB Type-C, और इसी के अंदर ही जो है यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। इसको भी रख देते हैं हम साइड में। बस बॉक्स में और कुछ नहीं है, तो हम हटा देते हैं बॉक्स को और देख लेते हैं हमारा माउस और क्या क्या उसमें कंपोनेंट वगैरह मिले थे हमें। ये भी हटा देते हैं, और ये मिला था, ये मिला था, ये मिला था। ये सारी चीज़ें जो है हमें बॉक्स के अंदर मिली थी। आई होप आपको हमारा ये जो अनबॉक्सिंग है अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू, बाय बाय।